आज संडे है, आज संडे को हम सारे काम करेंगे मजे से। करण भाई इधर देखो। नदीम, आज हम संडे को काम करेंगे। संडे को ही मज़ा आता है दोस्तों काम करने का असली। आज क्योंकि हम खाली रहते हैं और खाली जो एक्स्ट्रा गाड़ियाँ होती हैं उन पे काम करते हैं।